हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज मैं बहुत ही एक ब्रेकिंग न्यूज़ आपको बताने वाला हूँ 69,000 शिक्षक भर्ती को लेकर। दोस्तों, कहीं ना कहीं जो हमारे छात्र हैं वो 69,000 शिक्षक भर्ती को लेकर नेशनल मीडिया के थ्रू अपनी आवाज़ मुख्यमंत्री जी तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे कि जो परसों शामली में जो मुख्यमंत्री जी की रैली हुई है, वहाँ पर भी छात्रों ने अपने बैनर दिखाए तथा मुख्यमंत्री जी से मिलने की कोशिश की। हालांकि वो उनको ज्ञापन नहीं सौंप पाए हैं। तो दोस्तों, मैं सीधा आपको दिखा देता हूँ कि वहाँ पर कैसे छात्रों ने अपनी आवाज़ को उठाया है नेशनल मीडिया के थ्रू। देखिएगा। नाम क्या है आपका? अमन देशवाल। अमन, यहाँ एक बैनर दिया है, क्या मामला था? 90-97 कट ऑफ का मामला है। 69,000 शिक्षक भर्ती पिछले 2 महीने से लगातार कोर्ट में लंबित थी। 29 मार्च को इसका रिजल्ट आया। रिजल्ट में जो है योग्यता को दरकिनारे कर माननीय जस्टिस चौहान साहब की खंडपीठ लखनऊ में इसको दरकिनारे कर दिया गया और शिक्षा मित्रों को अवैध भारांक के दम पर जो बच्चा 67 नंबर लाकर 100 नंबर लाकर घर पे रह रहा है और 67 नंबर लाकर वे नौकरी करेंगे, तो जो युवा बेरोजगार रहेगा, जो पढ़े लिखे बच्चे हैं वे अपनी सड़कों पर रहेंगे। हमारी सरकार से यह अपील है कि डबल बैच में हाई से हाई या परफेक्ट से परफेक्ट एजी को या एजी को पेश किया जाए और सरकार का पक्ष 90-97 में योगी जी का भावी शिक्षक योग्य शिक्षक बनने का सपना पूरा करे। आज सरकार हमारा साथ दे। प्राथमिक और बीटीसी बीएड के बच्चे योग्यता पूर्ण है, उन्हें इंसाफ चाहिए। सरकार से इंसाफ की गुहार लगाते हैं, अपील करते हैं कि डबल बैच में जाए। धन्यवाद। हमारी अपील यही है। आपने बैनर भी दिखाए, कोई आश्वासन किसी तरह की कोई बात नहीं कही गई। आज योगी जी की तरफ से ये कहा गया कि बीटीसी और बीएड के लिए रोजगार पैदा किए जाएंगे। कोई मुख्य बात को उन तक जो नहीं दिया गया। उधर सीओ साहब ने भी हमें रोक दिया गया और बोला कि आपका ज्ञापन भूपेंद्र जी को दिलवा दिया गया, आप लोग यहाँ से जा सकते हैं। बैनर भी दिखाने। तो दोस्तों, जैसे अभी आपने देखा कि छात्रों ने कैसे नेशनल मीडिया के थ्रू अपनी बात मुख्यमंत्री जी तक पहुंचाने की कोशिश की। हालांकि उनको मुख्यमंत्री जी से मिलने से रोका गया है तथा उन्होंने अपना जो ज्ञापन है वो भूपेंद्र जी को सौंप दिया है। दोस्तों, मैं कुछ फ़ोटोज़ दिखा देना चाहता हूँ छात्रों के इस आंदोलन के, जहाँ पर बैनर दिखाए जा रहे थे। दोस्तों, इस आंदोलन को लेकर जो छात्रों ने अपनी आवाज़ दोस्तों, इस आंदोलन का, इस बैनर को लेकर जो छात्रों ने वहाँ पर बैनर दिखाए थे, उसका असर मुख्यमंत्री जी की रैली में देखने को मिला। माननीय मुख्यमंत्री जी ने अपनी इस रैली में 69,000 शिक्षक भर्ती की बात कही तथा कहा है कि बीटीसी और बीएड वालों के साथ अन्याय नहीं किया जाएगा। उनको जो योग्यताधारी हैं उनको सिलेक्शन दिया जाएगा तथा बीटीसी तथा बीएड में रोज़गार के नए अवसर पैदा किए जाएंगे। दोस्तों, अब आगे बात कर लेते हैं कि कुछ छात्रों ने उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा जी को भी ज्ञापन सौंपा है तथा उन्होंने भी इस भर्ती प्रक्रिया को जल्द संपन्न कराने का आदेश दिया है। दोस्तों, आगे बात कर लेते हैं रिजल्ट और उत्तर कुंजी को लेकर। दोस्तों, जैसे कि सरकार ने अभी तक डबल बेंच में जाने का अपना स्टैंड क्लियर नहीं किया है, अभी उनकी आगे की रणनीति कुछ जाहिर नहीं की है। तो दोस्तों, जब तक सरकार अपनी आगे की रणनीति जाहिर नहीं कर देती है तब तक कुछ भी कहना मुश्किल है। रिजल्ट और उत्तर कुंजी कब तक आ सकते हैं दोस्तों, जैसे कि मैंने पहले भी बताया था, अगर सरकार डबल बेंच में अपील करती है तो रिजल्ट और उत्तर कुंजी आपको हाल फिलहाल में देखने को नहीं मिलेंगे। इस भर्ती प्रक्रिया में लंबा समय लग सकता है। तो दोस्तों, फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देखते रहिए हमारे चैनल को। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू, बाय बाय।